So let's start with today's class. Okay, I'll be taking indices. Okay, ab sabse pehle indices hai kya? Okay, look at this. Suppose I have 4 plus 4 plus 4 plus 4. I have added 4 5 times, है ना? So अगर मैंने 4 को 5 times add किया है, तो what is my answer? 20, है ना? लेकिन अगर मैं 4 को 5 times multiply कर देती हूँ, लेकिन if I multiply that 4 5 times, then what it would be? This would be 4 raised to 5, which would be, yes, answer doesn't matter. 4 into 5, it would be what? 16, 256, है ना? And tumhara 256 into 4, that would be around 1024. Okay? So, answer doesn't matter. Kehne ka matlab ye hai, agar tum koi bhi cheez, same cheez, number of times add kar dete ho, to it is multiplication. Agar tum usko number of times multiply karte ho, to it is what? Power and base form. Okay, then it is what? Index form. Okay, so kya hai fir? Agar maine a number ko multiply kiya n times, that would be, yes, kitni bar multiply kiya maine? N times. Okay, so it would be what? A raised to n. So a raised to n, n is what? Index. A is what? Base. Okay, n is what? Index. A is what? Base. Index ko kabhi kabhi hum power bhi bolte hai. Index ko kabhi kabhi hum power bhi bolte hai. Okay, so you may get this word as well, power. Okay, so yes, so this was the basic definition of indices. If you multiply the same number multiple times, or else you can say n times, then you get what? Index and base form. Okay, so yes, there is a confusion. That is, agar maine root likha, to generally main kya, generally hum log kya karte hai? A into A into A. Agar aisa kuch hai to A raised to 3, hai na? A into A into A into A into A. ये क्या हो गया? A raised to 5. What if I want to write square root expression in terms of index and base? अगर मुझे square root वाला expression index and base के format में लिखना है, तो A के सिर के ऊपर क्या रखूँ मैं? What should be the number which should be there on this, in this box? क्या आना चाहिए index? Index आना चाहिए half. ये चीजें तुम लोगों को बेनिफिशियल है, ये तुम लोगों को पता रहता है, ये तुम लोगों को पता रहता है, सब पता रहता है, लेकिन ये भूल जाते हो. ओके, और ये यूज होता है तुम्हारा कैलकुलस में. ओके, जो 12th स्टैंडर्ड में तुम लोग कैलकुलस सीखोगे, तब ये बहुत यूज होता है. ओके, सो रूट ए इज वॉट? ए रेज टू हाफ. ओके, अगर मैंने ऐसे लिखा तो क्यूब रूट ऑफ ए. सो वट शुड आई राइट इन दिस ब्रैकेट? यस, who can tell me what should I write in this bracket? Yes, chat box mein batao, answers batao, thoda interactive hona chahiye. Yes, 12th standard ke bachcho ko bhi main pehchanti nahi thi, last year maine unko 11th mein padhaya bhi nahi tha, lekin unka bahut interactive ho raha tha session, I mean ho raha hai abhi bhi. Yes, yes, tell me what should I write in the power of a? Nobody? No one? Yes, no one. How many people are there? 8 people are there. Yes, what should I write in the power? Yes, cube root of a. What it should be? Cube root of a. Okay, cube root of a, it should be 1 by 3. Remember this thing, cube root of a, it should be what? 1 by 3. Okay, next, suppose I want to write fourth root of a. A raised to box. Chalo batao, box mein kya likho abhi? बॉक्स में क्या लिखूं अभी? 1 by 4. यस, 1 by 4. एनी डाउट टू एनीवन? किसी को कुछ डाउट है? यस, सो ये चीजें हम लोग भूल जाते हैं, एंड दैट इज व्हाई आई थॉट दैट आई शुड टेक दिस रिवीजन फर्स्ट. nth रूट ऑफ ए शुड बी व्हाट?
nth root of a should be a raised to 1 by n. And now this is our rule. Always remember, when someone asks you, what should I write? Nth root of a, I should write it as a raised to 1 by n. Don't forget this. Okay? So, you should know this. Next. Abhi suppose mere paas hai, 1 upon 3 raised to 2. Isko kaise likhu main? 3 raised to what should I write? Anyone? Anybody knows this? This was the first point. Abhi a second point, which you people don't know usually. Huh? What should I write in the power of 3? Anyone? Yes, anyone is there? No, half nahi aayega. Yes, very good. 3 to the power minus 2. 3 to the power minus 2. Very good. Next, suppose I am having 4 raised to minus 3. What should I write in this box? What should I write? Yes, who can tell me? Anyone? Very good. 3 to the power plus 3. Why? Because whenever jab denominator mein koi bhi power hota hai aur agar tum logo ko usko upar lana hai to uska sign jo hai wo ulta ho jata hai. To yahan pe denominator mein koi power hai usko tum logo ko upar lana hai to sign jo hai wo ulta ho jayega. Remember this thing. Okay? Ab, on the same lines, if I am having 1 upon a raised to n, I will write it as a raised to minus n. And vice versa, if I am having a raised to minus n, if I am having 1 upon a raised to minus n, I'll write it as a raised to n. Hena? So always remember these two properties. Okay? Bhoolna nahi hai. Agar bhoologe, to fir trap ho jayega fir. ट्रैप हो जाओगे फिर तुम इन बिटवीन कहीं पे भी स्टेप्स आते हैं तो इस तरीके के. ठीक है, तुम लोगों को समझ में नहीं. अभी भी लोग 12th में, अभी 11th में सभी ने क्लास ज्वाइन किया रहता है, ऐसे नहीं होता ना. तो 12th में जो भी आता है ना, वो लोगों को ये डाउट्स आते हैं कि मैम ये 1 अपॉन 4 रेज़ टू 3 है, उसको आपने ऐसे कैसे लिखा, क्यों लिखा? रूल्स ऑफ इंडाइसेस. ओके, सो रिमेंबर दिस थिंग, डोंट फॉरगेट दिस. ओके, अभी वन मोर थिंग. यूजुअली yes, what should I write a raised to 0 as? What should I write? What should I write? Very good. Yes, anything raised to 0 is 1. Anything raised to 0 is 1. And anything raised to 1 is? Anything raised to 1 is? Anything raised to 1 is? No. Anything raised to 0 is 1. Anything raised to 1 is? Okay. Okay, ab dekho. Jab main bol rahi hu a raised to 2, to iska matlab kya ho gaya? Maine a ko do bar multiply kiya. जब मैं बोल रही हूँ a raised to 3, इसका मतलब क्या हो गया? मैंने a को 3 बार मल्टीप्लाई किया. जब मैं बोलूंगी a raised to 1, मैंने a को कितनी बार मल्टीप्लाई किया? एक ही बार मल्टीप्लाई किया. So I am getting a. Understood? Yes. So anything raised to 1 is same thing. Anything raised to 0 is 1. Anything raised to 1 is same thing. And anything raised to 0 is 1. Don't forget. Never ever forget this. ओके, ये आना ही चाहिए. ओके, सो एनीथिंग रेज टू 1 इज व्हाट? सेम थिंग. एंड एनीथिंग रेज टू 0 इज व्हाट? 1. ओके, सो दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशंस. जो भी बॉक्सेस मैंने किए हुए हैं ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दिस बॉक्स इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. दिस बॉक्स इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. देखो, पता चला ना हमारा 7th स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स कितना क्लियर है, है ना? 7th स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स कितना क्लियर है, पता चला ना अभी?
बिकॉज ऑफ दैट ह्यूज गैप, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं ना, हमें आदत रहती है, जो अभी 10th में है ना तो 10th का ही मैथमेटिक्स पढ़ना है, जो 9th से 10th में आ गए 9th का मैथमेटिक्स भूल जाओ, 8th टू 9th है 8th का मैथमेटिक्स भूल जाओ, 11th टू 12th जाओगे ना 11th का मैथमेटिक्स भूल जाओगे. ओके okay? एंड दिखता है वो, समझता है, जब मैं 12th के बच्चों को पढ़ाती हूँ तो समझता है वो कि 11th का 11th में ही छोड़ के आता है, 12th में कैरी फॉरवर्ड करती ही नहीं है. इट इज नॉट जस्ट अबाउट द प्रमोटिंग फ्रॉम वन स्टैंडर्ड टू अदर. ओके, सिर्फ इतना ही नहीं करना है हम लोगों को, हम लोगों को वो सब कुछ साथ में लेके आगे बढ़ना है. 11th टू 12th तो कोई भी जाएगा, है ना. सो दो साल जो है ना, दीज आर वेरी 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 क्रूशियल ईयर्स. अगर तुम ये दो सालों में फोकस करोगे, तुम्हारा ग्रोथ बहुत अच्छा होगा. ओके, ग्रोथ बहुत एक्चुअली अच्छा होगा अगर तुम ये दो सालों में फोकस करोगे. और जनरली ना वो होता नहीं है, लोग फोकस करते नहीं है. लोग 11th का तो पूरा साल ऐसे ही खराब कर देते हैं, 12th का जो अपना आधा सेमेस्टर रहता है ना वो पूरा खराब कर देते हैं, एंड देन 12th के आधे सेमेस्टर के बाद जग जाते हैं और फिर जो स्पीड में लग जाते हैं काम पे ना, कि बस फिर ये गलत है ना. फिर तुम लोग अगर पहले से उसी पे फोकस करोगे, रेगुलरली होमवर्क्स करोगे, रेगुलरली अपना जो सेल्फ स्टडी है वो करोगे, तो फिर तुम लोगों को कितना फायदा होगा. समझ में आ रही बात? सो डोंट डू द सेम मिस्टेक. ये हर क्लास में बताना पड़ता है और ये हर क्लास में फॉलो नहीं होता है. सो आई होप योर बैच विल बी द एक्सेप्शन. ओके, सो यस, नाउ लेट्स मूव टू लॉज. ओके, लॉज. सो यस, वेरी फर्स्ट लॉ, ए रेज टू एम इंटू ए रेज टू एन इज इक्वल टू ए रेज टू एम प्लस एन. ओके, तो यस, अभी इसको हम प्रूव करेंगे. लुक एट दिस, सपोज आई एम राइटिंग 3 raised to 8 into 3 raised to 2. ओके, बहुत बड़ा नंबर हो गया, 3 raised to 5 लेते हैं. ओके, अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे मैंने 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई किया है? 3 को 5 टाइम्स मल्टीप्लाई किया है एज पर दिस एक्सप्रेशन. इंटू यहाँ पे 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई किया है? 3 बार मल्टीप्लाई किया है एज पर दिस एक्सप्रेशन. तो इसका मतलब इन ऑल 3 कितनी बार मल्टीप्लाई हुआ है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Am I right? Yes. Understood what I'm saying? समझ में आ रही बात? Okay. So 3 raised to 8 हो गया ना? So इसका मतलब क्या हो गया? Yes. 3 raised to 5 into 3 raised to 3 is nothing but 3 raised to 5 plus 3, which is 3 raised to 8. Followed? Yes, that rule is followed by the expression. So again, the most important formula which you should know. Okay, a raised to m into a raised to n is equal to a raised to m plus n. I'll tell you, ये जो formula है ना, ये मुझे science के students को भी यहाँ पे side में लिख के बताना पड़ता है. चलो भाई देखो, ये रूल है अपना, a raise to m into a raise to n is equal to a raise to m plus n, बताना पड़ता है मुझे. ओके, तो भूलना मत बिल्कुल भी, ठीक है. नेक्स्ट, सेकंड, a raise to m divided by a raise to n is equal to a raise to m upon a raise to n, so which is equal to a raise to m minus n. कैसे? Look at this. Again, I will take same example. 3 raised to 5 divided by 3 raised to 3. How it would be? How it would be? Okay. देखो, मैंने दो expressions क्यों लिखे हैं बॉस? क्योंकि ये भी expression पूछ सकते हैं, ये भी expression हो सकता है. पूछ सकता है, as in तुम्हें ऐसा कोई indices नाम का chapter नहीं है 11th के textbook में. काफी सारे लोग क्या करते हैं, जब मैं basics लेती हूँ ना, तो मुझे दूसरे दिन आता है कि मैम indices नाम का तो कोई chapter नहीं. अरे भाई, ये chapter नहीं है, ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो तुम लोग 10th तक तुम लोगों को पता ही होनी चाहिए. जब तुम 11th स्टैंडर्ड के लिए मूव कर रहे हो, दीज कॉन्सेप्ट्स शुड बी नोन टू यू एट एनी कॉस्ट. ऐसा कोई चैप्टर मिलेगा ही नहीं तुम लोगों को टेक्स्ट बुक में, ठीक है. दीज आर बेसिक्स. सो डिविजन को आई कैन राइट एज 3 raised to 5 अपॉन 3 raised to 3. तो यस, देखो जरा, 3 raised to 5 मतलब 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई किया मैंने? 5 बार मल्टीप्लाई किया. 3 raised to 3 मतलब 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई किया मैंने? 3 बार मल्टीप्लाई किया. तो ये और ये तो निकल पड़े, कितना बचा? 3 raised to 2. तो अब मुझे बताओ, यहाँ पे 3 raised to 5 upon
3 raised to 3 is equal to 3 raised to 5 minus 3, which is nothing but 3 raised to 2. Am I right? Am I right? Yes, getting my point. So this is your important formula. Again, this is what? Important formula. Understood what I'm saying? Yes, samajh mein aa rahi hai baat? Kisi ko thoda sa bhi doubt ho to pooch lena. ठीक है, अभी तक तो मेरे हिसाब से डाउट आना तो नहीं चाहिए, लेकिन आ रहा होगा तो डोंट हेजिटेट. ओके ओके, थोड़ा सा यूज टू होने के लिए टाइम लगेगा तुम लोगों को. ओके चलो, लेट्स मूव टू नेक्स्ट लॉ. अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट लॉ. व्हाट इज दैट? ए रेज्ड टू एम रेज्ड टू एन. ए रेज्ड टू एम रेज्ड टू n, this is the law. इसका मतलब yes, अब इसको थोड़ी देर बाद प्रूव करेंगे. yes, look at this. a raised to m raised to n, ये a raised to m into n क्यों होता है? let's see now. suppose I am having 3 raised to 4 raised to 3. okay, let's avoid the confusion. I'll take it 2. So, इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया, 3 raised to 4 का मैंने स्क्वायर किया है. 3 raised to 4 का मैंने स्क्वायर किया है. इसका मतलब क्या हो गया? 3 raised to 4 into 3 raised to 4. Am I right? Is there any doubt at this point? Yes. 3 raised to 4 into 3 raised to 4. So, what does that mean? It is 3 raised to 4 plus 4. Which rule? First rule. Okay, 3 raised to 4 plus 4. So how much is that? 3 raised to 8. So kya bana? Yes. Itne intermediate steps mein kyu karu? Mere paas seedha ye formula to hai na. So why should I do these intermediate steps? I should avoid these intermediate steps. Any doubt to anyone? Kisi ko koi doubt hai? Agar doubt hai, to poocho. Understood? So if I have 5 raised to 2 raised to 3. तो क्या हो जाएगा फिर ये? यस, 5 रेज टू 2 रेज टू 3. इसका मतलब 5 स्क्वायर को मैंने 3 बार मल्टीप्लाई किया है. सॉरी, कितना हो गया ये? 5 2 2 2. सही बात है ना? अब तुम लोग बोलोगे मयूरी मैम ने तो बोला था ये दो इसके लिए अप्लाई करना है. अरे भाई नहीं, ऐसा कुछ नहीं है. तुम ऐसा भी करो, L M N चलता है बॉस. L plus M plus N कितना भी लेके जाओ. ओके, तो ये हो गया अपना 2 raised to 6. तो why should I do intermediate steps? I know, sorry, 2 लिया मैंने. It should be 5 raised to 6. Why should I do intermediate steps? I can do this only na. So it would be 5 raised to 6. Okay, so again, this is very important rule which will be useful while doing mathematical calculations. Am I right? समझ में आ रही बात? Yes. So अभी तक हम लोगों ने क्या-क्या देखा था? अभी तक हम लोगों ने सबसे पहले देखा indices का definition. अगर तुम किसी चीज को add करते हो number of times, तो वो होता है multiplication. अगर तुम किसी चीज को मल्टीप्लाई करते हो नंबर ऑफ टाइम्स, तो वो होता है इंडेक्स एंड बेस फॉर्म. ओके, तो जैसे a को मैंने n टाइम्स मल्टीप्लाई किया, इट वुड बी a रेज टू n. ओके, a इज बेस, n इज पावर. उसके बाद हमने कुछ ये एक्सप्रेशंस देखे थे. रूट मतलब रेज टू हाफ होता है, क्यूब रूट मतलब रेज टू 1/3 होता है, फोर्थ रूट मतलब रेज टू 1/4 होता है, nth रूट मतलब 1/n होता है ना. उसके बाद हम लोगों ने डिनोमिनेटर के पावर को नेगेटिव फॉर्मेट में लिखा, डिनोमिनेटर के पावर को. और मैंने क्या तरीका बताया? अगर तुम इसको ऊपर लेके आ रहे हो तो तुम्हारा साइन जो है वो उल्टा होना चाहिए. तुम अगर उसको ऊपर लेके आ रहे हो तो तुम्हारा साइन जो है वो उल्टा होना चाहिए. ओके, नेक्स्ट, a raised to 0 equal to 1, anything raised to 0 is 1 and anything raised to 1 is same thing. Anything raised to 0 is 1, anything raised to 1 is same thing. Any doubt to anyone? किसी को कोई डाउट है? यस, अंडरस्टूड? यस. अब लॉज, a raise to m into a raise to n is equal to a raise to m plus n. हाँ, अभी यहाँ पे एक चीज हमेशा याद रखो, this shouldn't be the case. ओके,
दिस शुडंट बी द केस. 3 raised to 5 बोल रहे हो और 4 raised to 3 बोल रहे हो. यू कांट डू दिस 5 + 3. Okay, why? Because bases are not same. I want bases to be same for this and this rule. Okay, so bases same hona chahiye, tabhi jaake hum ye aur ye use kar sakte hai. Otherwise we can't use it. Okay, otherwise we can't use it. So a raised to m into a raised to n is what? A raised to m plus n. A raised to m divided by a raised to n is what? A raised to m minus n. Okay, iska proof hum logo ne dekha. Okay, these are very fundamental laws which you should know. A raised to m raised to n is what? A raised to m into n. Okay, so abhi isi basis pe na hum log simple questions karenge. Dekho, science ka 11th ka class mere class mein shuru ho gaya hai, to wahan pe maine itne simple questions nahi liye maine. Okay, lekin tum log ko utni zarurat bhi nahi hai, to isliye fir hum log thode simple questions karenge. And at the end, last ke jo kuch questions rahenge na, wo thode se tricky लेंगे. ठीक है, कुछ एक दो क्वेश्चंस में थोड़ा सा होमवर्क के लिए दूंगी तुम लोगों को. एंड देन इन नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस दोज क्वेश्चंस फर्स्ट. ओके, दैट इज लाइक क्या बोलते हैं, फूड फॉर थॉट काइंड ऑफ थिंग. ठीक है, थॉट प्रोसेस के लिए वो एक तुम्हारा खाना है. कितना यूज करते हो देखते हैं अभी. ओके, सो यस, टेल मी दिस थिंग नाउ. सिंपल क्वेश्चन, सिंप्लीफाई. यू विल हैव टू ट्राई इट फर्स्ट. Simplify 2x raised to half into 3x raised to minus 1 if x is equal to 4. Check it out. पहले तुम लोगों को आता है क्या? Anyone has got the answer? Okay, I'll show. देखो, करना क्या है अभी, देखो जरा. हाँ, अभी x raised to half आया बॉस, है ना? तो x raised to half मतलब क्या हो गया? 4 raised to half. क्यों रखा मैंने 4? क्योंकि x is equal to 4 पे मुझे value find out करना है. Into 3 into 4 raised to minus 1. 3 into 4 raised to minus 1. Sorry, ये half है. 3 into 4 raised to minus 1. Okay? तो yes, 2 into root 4 ना? अभी हमने सीखा हाफ को कैसे लिख सकते हैं. हाफ को रूट फोर में लिख सकते हैं. इन डाउट टू एनीवन, किसी को कोई प्रॉब्लम है? हाफ को हम लोग रूट फोर में लिख सकते हैं. इनटू डॉट मतलब इनटू. आगे से अभी क्या होगा ना, काफी सारे जगह पे ये क्रॉस लिखने से अच्छा हम लोग डॉट लिखना प्रेफर करते हैं, क्योंकि दैट क्रॉस मेक्स लाइक इट क्रिएट्स अ कंफ्यूजन विद कैपिटल एक्स. So we usually prefer to write it as dot. Okay. So into this 4 raised to minus 1, how can it write it? Yes. 4 raised to minus 1. Dekho zara 4 raised to minus 1. Look at this. Look at this. 4 raised to minus 1 agar hai, to what should I write? 4 raised to 1. Am I right? Yes. A raised to minus n is 1 upon a raised to n. So can I write 4 raised to minus 1 as 1 upon 4 raised to 1? Definitely I can write it. Okay, so 4 raised to minus 1 can be written as 1 upon 4 raised to 1. Anyone has any doubt? Yes. Okay, ek answer mere paas aaya hai. Let's see now. Okay, so yes, tell me this thing now. 4 raised to 1, anything raised to 1 is same thing. Anything raised to 1 is same thing. So 2 into root 4 kya hota hai? 2 hota hai. 3 into. Yes. 3 into. 1 upon 4 kya hoga? 1 upon 4 raised to 1 kya hoga? 4 hi hoga. So ye 4 gaya. Aur ye 2. 2 za 4 gaya. Kya bacha bhai? 3 bacha bhai. Samajh mein aaya? Yes. Kya kya kiya hai hum logo ne? Samajh mein aaya? Simple question. Very simple question. ओके, कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं है. ओके, कुछ भी डिफिकल्ट पार्ट नहीं था. ओके, अब क्वेश्चन टू. यू जस्ट हैव टू सिंप्लीफाई दिस थिंग. सिंप्लीफाई मतलब कॉम्पैक्ट एक्सप्रेशन बनाना है. 6ab³c³ इंटू 4b⁻²c⁻³ एंड डी. ओके ओके, अभी फाइंड द आंसर इन टर्म्स ऑफ ए एंड डी.
मतलब बी एंड सी को हटाना है, बी एंड सी को हमें हटाना है. ओके, हियर इट शुड बी स्क्वेयर, सॉरी स्क्वेयर. ओके चलो फिर बताओ, फाइंड द आंसर इन टर्म्स ऑफ ए एंड डी. देख के पता चलता है यार, इतना इजी है, कोशिश करो. ट्राई इट आउट फटाफट फटाफट फटाफट. एनीवन हैज गॉट द आंसर? ओके चलो देखते हैं फिर क्या करना है. यस ओके, 6a है हमारे पास, बी स्क्वायर है, सी रेस टू 3 है, 4 बी रेस टू -2 है, सी रेस टू -3 है, डी है. सबसे पहले एक देखो, नंबर्स पे नंबर्स को पूरा फ्रीडम रहता है, वो अपने तरीके से चल सकते हैं. तो 16 × 4 क्या आ जाएगा? 24. अब मैंने तुम लोगों को बोला था पहले दो रूल्स अगर तुम लोगों को लगाने हैं तो तुम लोगों को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, बेसिस सेम है या नहीं चेक करने पड़ेंगे. तो देखते हैं सर, यहाँ पे बी बेस मुझे सेम दिख रहा है, बी बेस मुझे सेम दिख रहा है, सी बेस सेम दिख रहा है, सी बेस सेम दिख रहा है, लेकिन ए एंड डी इनके पास तो कोई पेयर नहीं है, वो अकेले है बेचारे. सो ए एंड डी यहाँ पे आया, बी स्क्वेयर. यस देखो यहाँ पे तुम अलग वे से सॉल्व कर सकते हो. एक तो तुम लोग ए रेज टू एम इंटू ए रेज टू एन लगा सकते हो, या फिर तुम लोग ए रेज टू -n इज इक्वल टू 1/ ए रेज टू एन लगा सकते हो. मुझे ये ज्यादा अच्छा लगता है ना. देखो मैंने क्या बोला, तुम लोग ए रेज टू एम इंटू ए रेज टू एन लगा सकते हो. कैसे? देखो बी स्क्वायर इंटू बी रेज टू -2, तो क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर प्लस -2. सो हाउ इट वुड बी, प्लस माइनस माइनस हो गया. सही बात है ना, प्लस माइनस माइनस हो गया. कितना आया ये, बी रेस टू 0 आया, एनीथिंग रेस टू 0 इज 1. तो कितना क्रिटिकल है यार, है ना, इतना क्रिटिकल थोड़ी ना करेंगे हम लोग. सीधा क्या करेंगे, ए रेस टू -n है ना, तो 1/ ए रेस टू n. सो यस व्हाट शुड आई राइट इट, 1/ बी स्क्वायर. अब ये सी क्यूब को लेते हैं, सी रेस टू -3 को क्या लिखेंगे, 1/ सी रेस टू 3 लिखेंगे. अंडरस्टूड? सो दिस एंड दिस विल गो आउट, दिस एंड दिस विल गो आउट. व्हाट इज लेफ्ट, 24 AD. वेरी गुड. ओके सो इफ यू वांट टू ऐड द पावर्स यू कैन गो बाय दिस, बट आई डोंट लाइक दैट वे. ओके दिस इज स्मार्टर वे. ओके सो नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट पार्ट. यस क्वेश्चन 3, फाइंड वैल्यू ऑफ 4x^-1/(x^-1/3). ओके और तुम लोगों को पूछा गया है कि 4 × x^2 व्हाट, क्वेश्चन मार्क. ओके 4 × x^2 व्हाट, दैट इज द क्वेश्चन. चलो कोशिश करो फटाफट. टेल मी व्हाट शुड बी द आंसर. Yes, no one?
देखो कैसे होगा अभी, लुक एट दिस। फोर को तो पहले बाहर निकालो, यहाँ पे क्या बचा फिर, x रेस टू माइनस वन अपॉन x रेस टू माइनस वन बाई थ्री। नाउ लुक एट दिस, a रेस टू m अपॉन a रेस टू n क्या होता है, a रेस टू m माइनस n होता है। क्या बेसिस सेम है? हाँ बेसिस जरूर सेम है ना। सो क्या होगा फिर, फोर इंटू एक्स रेस टू एम ओ एम माइनस एन, एम माइनस एन। ओके अब क्या हो जाएगा ये, यस फोर इंटू एक्स रेस टू माइनस वन प्लस वन बाई थ्री। अभी ना एक ट्रिक याद रखो, क्या ट्रिक याद रखनी है, डिनोमिनेटर को अगर पावर को माइनस साइन होगा ना, तो जब तुम उसको ऊपर लाओगे तब उल्टा साइन हो जाएगा। मतलब डिनोमिनेटर के पावर को अगर माइनस साइन है तो ऊपर लाते वक्त प्लस कर दो, डिनोमिनेटर के पावर को प्लस साइन है ऊपर लाते वक्त माइनस कर दो। क्या बोला मैंने, डिनोमिनेटर के पावर को माइनस साइन है तो ऊपर लाते वक्त प्लस कर दो, डिनोमिनेटर के पावर को प्लस साइन है तो ऊपर लाते वक्त माइनस कर दो। मतलब डिनोमिनेटर के पावर का साइन उल्टा करना है अगर तुम न्यूमरेटर पे लाते हो तो। समझ में, मैंने क्या बोला, यस डिनोमिनेटर के पावर का साइन उल्टा करना है अगर तुम न्यूमरेटर में लाते हो तो। तो 4x रेज टू, यस हाउ मच इज दिस, ये पता है सबको कैसे सॉल्व करते हो। देखो मैं डेलिब्रेटली बता रही हूँ ये सब, क्योंकि अभी तुम लोग हंसोगे, मैम कुछ भी समझ रही है हम लोगों को, हम इतने कुछ अरे गहरे हैं नहीं, ऐसा नहीं है। ओके बताना पड़ता है क्योंकि बाद में फिर यही मेरे पास डाउट्स बन के आ जाते हैं। ओके सो कुछ भी नहीं है माइनस वन की डिनोमिनेटर में, सो इट इज वन। ओके आई हैव टू टेक एलसीएम टू मेक द बेसिस सेम। तो एलसीएम कैसे लेते हैं, दोनों के डिनोमिनेटर सेम कब होंगे, जब मैं इसको इंटू थ्री करूंगी और इसको इंटू थ्री करूंगी। ओके सो माइनस वन इंटू थ्री क्या हो गया, माइनस थ्री हो गया, प्लस वन, दोनों का डिनोमिनेटर क्या हो गया, थ्री। ओके सो माइनस वन इंटू थ्री इज माइनस थ्री, प्लस वन, वन इंटू थ्री इज थ्री, एंड ये भी थ्री है, तो दोनों का डिनोमिनेटर क्या आया, थ्री आया। सो क्या आया फिर आंसर, माइनस टू बाय थ्री। अंडरस्टूड, समझ में आ रही है बात, यस अंडरस्टूड व्हाट आई एम सेइंग, यस डोंट डू द मिस्टेक्स, ओके अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट्स क्लियरली। ओके मैंने डेलिबरेटली ये चैप्टर लिया है क्योंकि बाद में प्रॉब्लम हो जाती है। ओके सो अभी ये क्वेश्चन अभी थोड़ा सा डिफिकल्ट, ओके लिटिल बिट डिफिकल्ट। टू इंटू ए रेज टू हाफ ए रेज टू टू बाई थ्री, सिक्स इंटू ए रेज टू माइनस सेवन बाई थ्री अपॉन नाइन इंटू a raised to minus 5 by 3 into a raised to 3 by 2, ये find out करना है हम लोगों को at a is equal to 4. Okay, take some time and by that time tell me your overall percentage and maths के marks specifically. Okay, in chat box मुझे बता दो जरा, मुझे पता चलना चाहिए। लो नंबर्स को जो है साइड में ले लो, सो नंबर्स को साइड में लेते हैं, टू इंटू सिक्स अपॉन एन इंटू न्यूमरेटर्स में क्या क्या है, ए रेज टू टू, ए रेज टू टू बाई थ्री, ए रेज टू माइनस सेवन बाई थ्री, डिनोमिनेटर में क्या क्या बचा, ए रेज टू माइनस फाइव बाई थ्री इंटू ए रेज टू थ्री बाई टू। ओके अब हमें एक चीज पता है, क्या चीज पता है, यस पहले तो इसको कैंसिल आउट करते हैं, बहुत बड़ा एक्सप्रेशन, थ्री थ्री जा थ्री टू जा फोर बाई थ्री। ओके अब हमने देखा है, क्या देखा है, a raise to m into a raise to n is a raise to m plus n, मतलब जो भी नीचे अगर मल्टीप्लीकेशन हो रहे हैं तो न्यूमरेटर्स को एड किया करो, है ना। तो हम न्यूमरेटर्स को एड करेंगे, वन बाई टू प्लस टू बाई थ्री प्लस माइनस सेवन बाई थ्री डिनोमिनेटर में। और मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में तुम लोगों को एक चीज बताई थी,
क्या बताया था मैंने तुम लोगों को? यस, अगर तुम्हारे पास डिनोमिनेटर में एक्सप्रेशंस है, पावर्स है, और तुम चाहते हो कि वो ऊपर आ जाए, तो उनको ऊपर लाते वक्त उनके साइंस उल्टे करने हैं. दैट्स इट. उनके साइन उल्टे करने हैं तो क्या हो जाएगा? यस, हमारे पास क्या क्या आया फिर? हमारे पास हाफ ऑलरेडी है, हमारे पास 2/3 है, प्लस माइनस हो जाएगा -7/3. इसको मुझे लाना है ऊपर, तो मैं इसका साइन उल्टा कर दूंगी. इसको मुझे लाना है ऊपर, तो मैं इसका साइन उल्टा कर दूंगी. अब तुम लोग बोलोगे, मैम यहाँ पे क्यों आपने m प्लस n यूज नहीं किया? अल्टीमेटली उनको ऊपर ही लाना है ना, तो पहले ऊपर लाते हैं, बाद में कर लेंगे क्या करना है. तुम लोग m प्लस n करके ऊपर लाओ या फिर पहले ऊपर लाओ, कुछ फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता. ओके, सो मैंने क्या किया, पहले ऊपर लाया. अब सबको सॉल्व करेंगे एक साथ. ओके, पहले इनको सॉल्व करो, फिर इनको सॉल्व करो, क्यों डबल डबल काम करने है ना. सबको सॉल्व करते एक साथ. क्या किया मैंने, समझ समझ लो, ये मल्टीप्लिकेशन है. मल्टीप्लिकेशन होने की वजह से मैंने इनके पावर्स को ऐड किया. ओके, उसके बाद मैंने क्या किया, जो भी डिनोमिनेटर में दिखता था उसको मुझे ऊपर लेना था, इसलिए मैंने ऊपर ऊपर वाले क्वेश्चन में बताया क्या, अगर डिनोमिनेटर को ऊपर लेना है, डिनोमिनेटर के पावर को ऊपर लेना है, तो मैं क्या करूंगी, यस, इसका जो साइन है वो क्या करेंगे, उल्टा. इसका जो साइन है वो क्या करेंगे, उल्टा. हाँ, एक चीज याद रखो, इसका बेस और इसका बेस, सारे बेसिस क्या है, इक्वल. सारे बेसिस क्या है, इक्वल. ओके, एंड देयरफॉर आई एम एबल टू डू दैट. चलो लेट्स सॉल्व इट नाउ. 1/2 प्लस 2/3 माइनस 7/3 प्लस 5/3 माइनस 3/2. ओके, व्हाट आई एम गोइंग टू डू नाउ, आई एम गोइंग टू टेक दिस डिनोमिनेटर 2 एंड सी. देखो, कोई भी फ्रैक्शन तभी सॉल्व किया जा सकता है जब उनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं. कोई भी फैक्टर तभी सॉल्व किया जा सकता है जब उनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं. तो डिनोमिनेटर्स कहाँ पे सेम है, देखो जरा, डिनोमिनेटर सेम है यहाँ पे. और कहाँ पे सेम है, यहाँ पे, है ना. तो मैं क्या करूंगी, अभी ये डिनोमिनेटर 2 लिख दिया मैंने, 1 - 3 कितना हो गया, -2. यहाँ पे क्या किया मैंने, डिनोमिनेटर 3 लिख दिया, 2 - 7 + 5 कितना हो गया फिर, ये -2/2, इट वुड बी -1, प्लस 2 - 7 - 5, -5 + 5 = 0. समझ लो, 2 - 7 देखो, प्लस 2 - 7, सही बात है ना. 2 - 7 कर रहे हैं हम लोग, 2 - 7 कर रहे हैं हम लोग. यस, तो ये प्लस एंड ये माइनस. टू नंबर्स को डिफरेंट साइन है, दोनों नंबर्स को डिफरेंट साइन है, तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं और बिगर नंबर का साइन देते हैं. क्या करते हैं हम लोग, इफ टू नंबर्स हैव डिफरेंट साइंस, देखो मैं डेलिबरेटली बता रही हूँ ये, क्योंकि प्रॉब्लम होती है. आई एम टेलिंग यू, प्रॉब्लम होती है. 2 - 7, 2 - 7, 2 को क्या, कौन सा साइन है, पॉजिटिव साइन है. टू नंबर्स हैव डिफरेंट साइन, व्हाट वी डू, वी सबट्रैक्ट द नंबर. 7 एंड 2 का सबट्रैक्शन आया 5, बड़े नंबर का साइन, बड़े नंबर का साइन, -5. तो ये क्या हो जाएगा फिर, ये -5 + 5 / 3. तो -5 + 5 कितना हो गया, 0. सो 0 / 3 कितना हो गया, 0. दिस इज व्हाट, 0. तो ये पूरा कैलकुलेशन कितना आया, देखो ये पूरा कैलकुलेशन जो है कितना आया, ये पूरा कैलकुलेशन -1 है ना. पूरा कैलकुलेशन कितना आया, -1. सो 4/3 इंटू a^2 - 1 है ना, 4/3 इंटू a^2 - 1. अगर तुम लोगों को ऐसे फॉर्म अच्छा नहीं लग रहा है तो ऐसे लिखो. और a^1 क्या होता है, a^1 इज ए, a^1 इज ए. सो क्या हो गया फिर, ये 4/3 a. हमें क्या करना है, हमें बस सिंपलीफाई करना था, एट व्हाट वैल्यू ऑफ ए, एट a = 4. ओके, सो एट a = 4, एट a = 4, वॉट वुड बी माई वैल्यू, 4/3 × 4, विच इज वॉट, 1/3. एम आई राइट, समझ में आ रहा है? यस, समझ में आ रहा है. किसी को अभी तक कुछ डाउट है, अगर डाउट हो तो पूछो. एनी वन हैज एनी डाउट,
यस, किसी को कुछ डाउट है? टेल मी, टिल दिस पॉइंट इज देर एनी डाउट? यस, पक्का किसी को कोई डाउट नहीं है? शुड आई मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे, ठीक है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाने से पहले मैं और एक रूल तुम लोगों को बताती हूँ. क्या रूल है देखो, ए इंटू बी रेज टू एम इज इक्वल टू ए रेज टू एम इंटू बी रेज टू एम. अब तुम लोग बोल के मैम ये क्या है, हम लोगों ने ये देखा था ना, ए रेज टू एम इज इक्वल टू ए इंटू ए रेज टू एन इज इक्वल टू ए रेज टू एम प्लस एन. तो अगर यहाँ पे डिनोमिनेटर में मल्टीप्लीकेशन है, अगर मेरे पास डिनोमिनेटर में मल्टीप्लीकेशन है तो कैसे होगा, ए रेज टू एम बी रेज टू एम. ओके, सो क्या हो जाएगा फिर, ए रेज टू एम इंटू बी रेज टू एम. यस, इट विल बी एज इट इज. हम उसको एम प्लस एम नहीं लिख सकते. क्यों नहीं लिख सकते, यहाँ पे बी है यहाँ पे ए है, जब हमें प्लस में लिखना है तब दोनों के बेसिस सेम रहते हैं. हाउ कैन आई राइट, है ना? सो यही फंडा है. चलो अब कोशिश करो जरा यस नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की. एक्स रेज टू ए वाई रेज टू माइनस बी होल थिंग रेज टू थ्री इंटू एक्स रेज टू थ्री वाई स्क्वेर होल थिंग रेज टू माइनस ए. चलो कोशिश करो. ओके, तो मैंने क्या बताया, अगर ये पूरे ब्रैकेट को पावर है तो हम उसको इंडिविजुअल पावर्स लगा सकते हैं. दिस इज ए. ओके, सो ए एक्स रेज टू ए को आई कैन राइट एज होल रेज टू थ्री, है ना? ए इंटू बी रेज टू एम है तो मैं इसको इंडिविजुअल पावर्स लगा सकती हूँ. तो एक्स रेज टू ए है, इसको भी इंडिविजुअल पावर हम लगा सकते हैं. एक्स रेज टू थ्री है, उसको भी इंडिविजुअल पावर हम लगा सकते हैं. वाई स्क्वायर को भी इंडिविजुअल पावर लगा सकते हैं, है ना? तो क्या हो जाएगा फिर, यस दिस विल बी व्हाट, याद आ रहा है कुछ? कुछ याद आ रहा है? ए रेज टू एम रेज टू एन इज ए रेज टू एम इंटू एन. सो दिस इज व्हाट, ए इंटू थ्री, ए इंटू थ्री, ए इंटू थ्री क्या होता है, थ्री ए होता है. सही बात है ना, ये एम इंटू एन हो गया. वैसे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए इंटू थ्री हो जाएगा. तो ए इंटू थ्री क्या होता है, थ्री ए होता है. इंटू ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री बी हो जाएगा. ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री ए हो जाएगा. ये क्या हो जाएगा, माइनस टू ए हो जाएगा. अब क्या यूज करोगे, नाउ व्हाट विल यू यूज, यस व्हाट विल यू यूज बताओ. ए रेज टू एम इंटू ए रेज टू एन इज इक्वल टू ए रेज टू एम प्लस एन. अब तुम लोग बोलोगे ये कहाँ से टपका, इसको देखो और इसको देखो. क्या समझ में आ रहा है, इट इज एक्स रेज टू थ्री ए एंड इट इज एक्स रेज टू माइनस थ्री ए, है ना? तो तुम लोग इसको ऐड कर सकते हो, तो क्या हो जाएगा, एक्स रेज टू थ्री ए प्लस माइनस थ्री ए. क्या हो गया फिर, ये एक्स रेज टू थ्री ए माइनस थ्री ए. क्या हो गया फिर, ये एक्स रेज टू जीरो विच इज वन. और अगर ये नहीं अच्छा लग रहा है तो तुम लोग और एक चीज कर सकते हो, वाई रेज टू माइनस थ्री बी इंटू, इसको एक्स रेज टू माइनस एन की तरह ले सकते हो, वन अपॉन एक्स रेज टू थ्री ए. सही बात है ना, इंटू वाई रेज टू माइनस टू. तो ये हट गया, कितना बचा, वाई रेज टू माइनस थ्री बी वाई रेज टू माइनस टू ए. अब फिर से मेरे पास क्या है, ए रेज टू एम इंटू ए रेज टू एन. सो व्हाट आई विल डू, आई विल एड दीज टू एंड क्या मिलेगा फिर, सॉरी टू ए है यहाँ पे, इसको फ्लो फ्लो में आके फाइव बी मत लिखना. क्यों नहीं लिखना है, बिकॉज ये लाइक टर्म्स नहीं है. ओके, सो माइनस फाइव बी नहीं लिखना है, माइनस फाइव ए ऐसा कुछ भी नहीं होगा. क्यों, ये बी है ये ए है. ओके, सो कैसे लिख पाओगे तुम लोग, नहीं लिख पाओगे ना. ये बात है ना, तो इसलिए हम लोग उसको एज इट इज रखेंगे. समझ में आया आज का पूरा लेक्चर? यस यस, एक एक होमवर्क क्वेश्चन लो. ओके, थोड़ा सा चैलेंजिंग, ठीक है? सोचो उस पे, नेक्स्ट लेक्चर तक सोचो. मेरे पास है एक्स रूट एक्स, डोंट यूज इंटरनेट, डोंट यूज इंटरनेट,
आजकल क्या हो रहा है ना, इंटरनेट पे सारे सॉल्यूशंस अवेलेबल है, तो मजे ही नहीं फिर होमवर्क देने में। ये करो, चैलेंजिंग क्वेश्चन है थोड़ा सा, ओके सोचो उस पे, सोचो क्या कर सकते हो। इवन इफ यू थिंक ऑल्सो ना, तो भी बहुत बड़ी बात है। मैं बोल नहीं रही हूँ कि तुम लोगों को ये आना ही चाहिए, मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ। देखो मेरा इंटेंशन क्या है, तुम लोगों का थॉट प्रोसेस बढ़ाना। अगर तुम्हारा थॉट प्रोसेस भी बढ़ता है, तुम लोग थोड़ा उस पे सोचते भी हो, यहाँ वहाँ कुछ अप्लाई भी करते हो, तो भी आई एम सेटिस्फाइड। आई एम नॉट सेइंग दैट यू शुड गेट द आंसर, ओके आई एम नॉट सेइंग दैट यू शुड गेट द आंसर। ये क्यों दे रही हूँ मैं, देखो मुझे सिर्फ इतना बताना है भाई, इतने 10 फॉर्मूले हैं, 10 फॉर्मूला को तुम कितने तरीके से यूज कर सकते हो, पजल काइंड ऑफ थिंग। 10 फॉर्मूले दिए हुए हैं, तुम ये 10 फॉर्मूले को कितने तरीके से कैसे यूज कर सकते हो, राइट फॉर्मूला एट राइट टाइम कैसे यूज कर सकते हो, ये मुझे तुम्हारे अंदर डेवलप करना है, ठीक है। सो यही हमारा बेसिक जो तीन चार लेक्चर्स रहेंगे, वो मैं कोशिश करूंगी कि हम ऐसा ही कुछ नया नया सीखते जाए, ठीक है। सो लेट्स स्टॉप हियर नाउ, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।